हाय एवरीबॉडी, वेलकम टू सांझा चूल्हा। सांझा चूल्हा के अंदर आज हम अपनी पहली नॉनवेज डिश बना रहे हैं। तो आज हम लोग बनाने वाले हैं शाही चिकन कोरमा। हम लोग चिकन कोरमा बनाना सीखेंगे इन अ वेरी यूनिक एंड स्पेशल वे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कोरमे के लिए अपनी प्याज तैयार कर लेते हैं। और यहाँ पे दूसरी कटोरी में मैंने लिया है 2 बड़े चम्मच ये सेसमी सीड है, तिल जिसे कहते हैं, और 5-6 काजू। आप तिल की जगह सारे के सारे काजू भी ले सकते हैं, 10-15, और उसमें आपको गर्म पानी डाल के आपको 10 मिनट के लिए रखना है। तब तक हम अपने ब्राउन अनियन तैयार कर लेते हैं। ये 2 बड़े प्याज थे जिन्हें मैंने बहुत पतला पतला काटा था स्लाइसेस में, और इसके हम ब्राउन अनियन बनाएंगे। बस आपको तेल के अंदर इनको तलना है और कुछ नहीं करना। और जब तक हमारे प्याज जो हैं वो फ्राई हो रहे हैं, हम अपना लहसुन अदरक का पेस्ट बना लेते हैं। मैंने यहाँ पे इमाम दस्ते के अंदर फ्रेश जिंजर गार्लिक पेस्ट बनाया है। अगर आप चाहते हैं तो आप पैकेट का भी यूज़ कर सकते हैं। नाउ जिंजर गार्लिक पेस्ट इज़ रेडी। अब हम लोग अपना चिकन मैरिनेट कर लेते हैं। मैंने चिकन यहाँ पे लिशियस से मंगाया था बिकॉज़ अभी बर्ड फ्लू चल रहा था एंड यू नीड टू बी वेरी सेफ़ कि आप अपना मीट कहाँ से ऑर्डर करते हैं। एंड ये मेरा पहला एक्सपीरियंस है विद लिशियस एंड आई कैन वाउच फॉर दीज पीपल दैट द मीट इज़ वेरी वेरी टेंडर। बहुत सॉफ्ट चिकन मेरा बन के निकला था। द क्वालिटी इज़ वेरी नाइस। तो अब हम अपना चिकन मैरिनेट कर रहे हैं। चिकन के अंदर मैंने यहाँ डाला है अपना जिंजर गार्लिक पेस्ट, और इसके अंदर सारे मसाले डाल दीजिए, नमक, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके आपको 1 से 1.5 घंटे के लिए इसको मैरिनेट होने के लिए छोड़ना है। यू कैन डू इट ओवरनाइट ऑल्सो, एक रात पहले भी करके आप मैरिनेट कर सकते हैं। नाउ आप ब्राउन अनियंस है रेडी। अब हम इसे पेपर टॉवल पे निकाल के या किचन टॉवल के ऊपर निकाल के इसे पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब चलिए अब हम अपनी ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। तो उसी कढ़ाई के अंदर जिसमें हमने अपने ब्राउन अनियन तैयार किए थे, सारे खड़े मसाले आपको डालने हैं। मैंने यहाँ पर ली है हरी इलायची, एक छोटा सा टुकड़ा सिनेमन का, दालचीनी का, 2 तेज पत्ते, और इसके अंदर डाला है मैंने 2 बड़े चम्मच घी, और इसके अंदर डाला है मैंने थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास साबुत काली मिर्च है तो 4 से 5 साबुत काली मिर्च भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद मैंने इसके अंदर डाला है अपना मैरिनेटेड चिकन, और इस स्टेज पे आपकी जो फ्लेम है वो आपकी हाई होनी चाहिए, और हाई फ्लेम के ऊपर 5 मिनट के लिए हमें इसे सौटे करना है। हम बेसिकली कर क्या रहे हैं, चिकन को इसका जो पिंक कलर होता है, पिंक से वाइट कर रहे हैं, थोड़ा सा इसे कुक कर रहे हैं। और जब तक ये पक रहा है हाई फ्लेम के ऊपर, हम अपनी दही को जो है विस्क कर लेते हैं। ये 1 कप दही है, इसे हम स्मूथ करेंगे विस्क से चला के। नॉर्मल चम्मच भी यूज़ कर सकते हैं। और जब ये स्मूथ हो जाए उसके बाद इसे हम अपने चिकन के अंदर डालेंगे। चिकन का कलर जब आपका पिंक से वाइट हो जाए, आपको ये दही उसी वक्त इसके अंदर डालनी है। अब अपनी हीट जो है वो आप मीडियम लो पे कर दीजिए एंड ऐड द योगर्ट इनटू द चिकन। मिक्स इट वेल, अच्छी तरीके से मिला के मीडियम लो फ्लेम के ऊपर आपको अपना चिकन जो है अब ये पकने रखना है। और इसे हमें पकाना है जब तक ये 90% कुक ना हो जाए। 90% तक हमें इसे कुक करना है, और ये करने में आपको 15 से 20 मिनट का टाइम लग जाएगा। स्लो कुकिंग इज़ द बेस्ट कुकिंग फॉर एनी काइंड ऑफ मीट। जितनी ज़्यादा तेज़ हीट के ऊपर आप अपना मीट को पकाएंगे उतना ही ज़्यादा वो सख्त हो जाता है। अब जो हमारे ब्राउन अनियन और हमारा भीगा हुआ काजू और सेसमी सीड था, उसका हमें पेस्ट बनाना है, और उस पेस्ट को हम मिलाएंगे अपने कुक चिकन के अंदर। ये हमारा चिकन 90% कुक हो गया था। दिस वॉज ऑलमोस्ट डन। और इस स्टेज के ऊपर हम अपना ब्राउन अनियन का और तिल का जो पेस्ट है
उसको हम मिलाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके आपको लो फ्लेम के ऊपर ही इसे 5 से 10 मिनट के लिए और पकाना है कवर करके। और उसके बाद हम अपनी डिश को फिनिश करेंगे विद अ लिटिल बिट ऑफ गरम मसाला एंड केवड़ा। क्योंकि हम कोरमा बना रहे हैं और कोरमे की पहचान ही उसकी खुशबू से होती है, तो एडिंग केवड़ा इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आप प्लीज़ उसे स्किप मत कीजिएगा। केवड़ा वाटर इज़ वेरी इजीली अवेलेबल इन द सुपर मार्केट, कहीं पे भी मिल जाता है। अभी हमारा चिकन बिल्कुल तैयार हो गया था, बहुत अच्छी स्मेल आ रही थी इस वक्त इसमें से। अब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और बहुत थोड़ा सा केवड़ा। इट वॉज ऑलमोस्ट 1/8 ऑफ टीस्पून। बहुत थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। ओवर पावर मत कीजिएगा केवड़े की स्मेल को, नहीं तो चिकन की जो अपनी खुशबू होती है वो पूरी ओवर पावर हो जाएगी। नाउ मिक्स इट वेल and it is ready to serve. Korma is one of my favorite dishes. Please रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा and serve it with नान, रुमाली रोटी या फिर नॉर्मल राइस के साथ, and you're going to love it. And please don't forget to like, share and subscribe to our channel. Tell us in the comment section below कि आपका कोरमा कैसा बना. I hope you enjoyed the recipe. Thank you so much.